हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल। आज मैं रिव्यू लेकर आया हूँ 6 इंच स्वीटन वूफर, जो कि कोलकाता का कंपनी है, हमारा इंडियन कंपनी है और ये 4 ओम 40 वाट में है। इसका फुल रिव्यू चैनल पे अपलोड है, मैं लिंक दे दूँगा डिस्क्रिप्शन में, या आप आई बटन से भी देख सकते हैं। तो आइए इसका अनबॉक्सिंग करते हैं। इसमें मैं खास करके इसका साउंड टेस्ट पर फोकस करूँगा, इसमें मैं 8 स्पीकर को एक साथ प्ले करूँगा और साउंड टेस्ट आपको दिखाऊंगा आउटडोर कैसा बजता है। ये देखिए रबर का सराउंड है और ये फोम का कोन है। ये अगर रबर रहता तो ज़्यादा बेटर रहता, पर रबर वाला भी मिलता है, वो थोड़ा इससे कॉस्टली पड़ता है। ये मैंने ऑफलाइन लिया है, 550 रुपीज़ का एक पड़ा है मुझे। ऑनलाइन में 650 का एक पड़ रहा है। ये देखिए बैक साइड देखिए, स्वीटन कोलकाता वूफर 4 ओम 40 वाट में है। ये काफ़ी हैवी है क्वालिटी इसका। आगे से पेपर का कोन लगा हुआ है। ये देखिए वायर, इसमें थोड़ा हैवी यूज करें तब बेटर साउंड मिलता है। मैं आपको वायर दिखाता हूँ, 0.75 mm का है। पतले वायर यूज करने से बेस थोड़ा दब जाता है। जो स्पीकर आप साउंड टेस्ट में देखेंगे वो बाद में ऐसा हो गया है। ये मैंने एक कस्टमर के लिए बनाया है। अगर आपको भी ऐसा बनवाना है तो व्हाट्सअप करें, व्हाट्सअप का नंबर हमारा डिस्क्रिप्शन में है। तो आइए साउंड टेस्ट देखते हैं। वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।